और दोस्तों क्लोरोपाइरिपोस 20% इसी में बहुत सारे जो लोग हैं उनको एक भ्रम है कि इंडिया में ये बैंड है। इंडिया में ये प्रोडक्ट बैंड है, बट इन एग्रीकल्चर यूज़ जैसे हम पेस्टिसाइड खेतों में वगैरह में डालते हैं तो उस चीज़ को भारत सरकार ने उसको बैंड कर दिया। बट हम जब कंस्ट्रक्शन साइट का काम आएगा तो उसमें क्या होता है, कंस्ट्रक्शन साइट में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए इसमें पाबंदी कुछ नहीं है, मगर एग्रीकल्चर में ये बंद है। तो बहुत से जब क्लाइंट हमें फ़ोन करते हैं तो बोलते हैं आप कौन सा लगा रहे हैं, तब हम जब बोलते हैं कि क्लोरोपाइरिपोस लगा रहे हैं तो वो लोग बोलते हैं ये तो भारत में बैंड है। तो कुछ रैकी करके अगर बोलने से ठीक है, क्योंकि फिर हम उनको समझाते हैं कि ऐसा है तो समझ जाते हैं। और ये गूगल में भी अगर आप डालेंगे क्लोरोपाइरिपोस के लिए तो कि बैंड है कि नहीं, तो ये आपको पता चल जाएगा। वो दिखा देते हैं।